الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم بعضا صدق الله العظيم آج 19 اکتوبر 2024 عیسوی 15 ربیع الاول ربیع الثانی 1446 ہجری دن ہفتہ بعد نماز عصر جامع مسجد گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں منعقد کی جا رہی ہے تاریخ اسلام کی 1065ویں نشست. عنوان ہے اہانت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بدبختانہ واقعات ایک تاریخی جائزہ. مخاطب کریں گے عالی جناب ڈاکٹر سید اسلام الدین مجاہد صاحب. میں ادباً گزارش کرتا ہوں ڈاکٹر سید اسلام الدین مجاہد صاحب سے وہ شہ نشین پر آئیں اور ہمیں مخاطب کریں. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الامین. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون صدق اللہ العظیم. ساری تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سزاوار ہے جس نے اس کائنات کو وجود بخشا. درود و سلام تمام انبیاء اور مرسلین اور بالخصوص خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جنہوں نے انسانیت کو صراط مستقیم پر گامزن فرمایا. قابل احترام بزرگوں اور عزیز نوجوان ساتھیوں، آج جامع مسجد عالیہ کے کانفرنس ہال میں تاریخ اسلام کی 1065ویں یہ نشست منعقد ہو رہی ہے اور آج کا عنوان ہے اہانت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بدبختانہ واقعات ایک تاریخی جائزہ. ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ گزشتہ تقریباً ایک مہینے سے ہمارے ملک کے چند فرقہ پرست عناصر کی جانب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مسلسل گستاخی کی جا رہی ہے، آپ پر کیک حملے کیے جا رہے ہیں اور آپ کی شبی کو آپ کی شخصیت کو داغدار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسے وقت ہم کو اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ یہ اسلام دشمنوں طاقتوں کی یہ جو سازشیں ہیں کیا آج کی ہے یا 1400 سال سے اس کا سلسلہ چل رہا ہے. اسی لیے میں نے عنوان دیا کہ اہانت رسول کے بدبختانہ واقعات ایک تاریخی جائزہ، کہ ہم اگر تاریخ میں واقعات کو پڑھیں گے تو ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ دور اول میں ہی، دور رسالت میں ہی ایسے عناصر پیدا ہوئے، ایسے چند گندی زبان رکھنے والے لوگ پیدا ہوئے جو خود اس دور میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے تھے. کفار مکہ کے اندر کئی ایسے نام ہم کو ملتے ہیں، مشرکین مکہ میں سے ایسے کئی لوگ ملتے ہیں جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ جملے کہے ہیں اور اس پر صحابہ اکرام نے بہت زیادہ اپنی جو ہے نا تشویش کا اظہار کیا اور بعض صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول سے یہ گزارش کی کہ ایسے لوگوں کا خلا خما کر دیا جائے جو آپ کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض لوگوں کو تو معاف کر دیا، لیکن بعض کو آپ جانتے ہیں کہ جب مکہ فتح ہوا تو بعض لوگوں کی گردنیں اڑا دی گئی کیونکہ انہوں نے شان رسالت میں بہت زیادہ گستاخیاں کی تھیں. تو اس طریقے سے اسلام آزادی رائے اور آزادی مذہب کا قائل ہے اور اسلام کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہم کسی دوسرے مذہب پر، اس کی تعلیمات پر یا ان کی مذہبی شخصیتوں پر کوئی جو ہے نا فقرے کسے، کوئی ان کے تضحیک کے جملے استعمال کریں. چنانچہ پوری اسلام کی 1400 سالہ تاریخ میں آپ نے کہیں یہ نہیں پڑھا ہوگا کہ کسی دور کے اندر مسلمانوں نے
किसी और मज़हब के मानने वाले मज़हबी पेशवाओं की तौहीन की हो या उनके ताल्लुक से कोई गलत जुमले कहे हों। हिंदुस्तान के अंदर भी बड़ी बड़ी मज़हबी शख्सियतें पैदा हुई। गौतम बुद्ध यहीं पर पैदा हुए, महावीर यहीं पर पैदा हुए, राम का तस्करा बार बार सुनते आते रहते हैं, लेकिन कभी भी मुसलमानों ने गौतम बुद्ध के ताल्लुक से, गुरु नानक के ताल्लुक से, महावीर के ताल्लुक से या कोई मज़हबी शख्सियत के ताल्लुक से कभी जो है ना एहानत आमेज़ जुमले इस्तेमाल नहीं किए हैं, क्योंकि इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता है। आप जानते हैं कि 30वें पारे के अंदर एक मुकम्मल सूरत मौजूद है, कुल या अय्युहल काफिरून ला अबुदु मा तअबुदून, जिसमें अल्लाह ताला ये कहता है कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप काफिरों से कह दो कि तुम जिसकी इबादत करते हैं हम उनकी इबादत नहीं करते हैं। और उसके बाद आखिर में जो बात कही गई वो है कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, कि तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, हमारा दीन हमारे लिए। हमारा काम दावत हक को पेश करना है, हक़ व सदाकत के पैगाम को पेश करना है। अगर तुम इसको कबूल करेंगे तो तुम दुनिया और आखिरत में कामयाब होगे, और अगर नहीं कबूल करेंगे तो हम तुम्हारे मज़हब के ताल्लुक से या तुम्हारे धर्म के ताल्लुक से या तुम्हारी जो मज़हबी पेशवा है हम उनके ताल्लुक से कोई गैर गलत जुमले नहीं कहेंगे। ये इस्लाम का इम्तियाज़ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी अपने मुत्तबीन को, अपने मानने वालों को ख़ास तौर पर इस बात की ताकीद की है कि वो यहूद और नसारा के मामले में या दीगर मज़ाहिब के मानने वालों के मामले में उनकी जो है ना उनके मज़हबी जज्बात को कभी ठेस ना पहुँचाए, कोई ऐसे जुमले उनसे न कहे जिससे कि उनके मज़हबी जज्बात मजरूह होते हैं। चुनांचे ये तो इस्लाम की तारीख है। और जैसा कि मैंने कहा कि आज़ादी राय का इख्तियार हर एक को दिया गया है। इस्लाम ने कभी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की किसी मामले के अंदर कि बस एक अल्लाह को मान लो और रसूल की रिसालत को मान लो और नहीं मानेंगे तो तुम्हारी गर्दन उड़ा दी जाएगी, ऐसी बात तो कभी इस्लाम ने नहीं की है। तो इस्लाम हमेशा मज़हबी आज़ादी का अलमबरदार रहा, और इसके साथ साथ आज़ादी इजहार राय की भी आज़ादी दी गई है कि आप इजहार करें, अपना जो फ़िक्र है, आपका जो अकीदा है, आप जिस चीज़ को सही समझते हैं आप उसको बयान कर सकते हैं। लेकिन इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता है कि कोई शख्स हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, आपकी तालीमात के ताल्लुक से, आपकी रिसालत के ताल्लुक से कोई बात कही जा सकती है, वजाहत तलब की जा सकती है, लेकिन आपकी शख्सी ज़िंदगी को निशाना बनाना, आपकी इज्तिमाई ज़िंदगी को निशाना बनाना, इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जा सकती है। चुनांचे आप जानते हैं कि शरीयत का उसूल क्या है। गुस्ताख रसूल के मामले में शरीयत ने इस मामले में बड़ा सख्त उसूल बनाया है। आप जानते हैं कि हर चीज़ को माफ़ किया जा सकता है, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना नाकाबिले माफ़ी जुर्म है शरीयत की निगाह में। इस्लामी शरीयत इसको एक ऐसा जुर्म करार देती है जिसको माफ़ नहीं किया जा सकता है। कब माफ़ किया जा सकता है? शरीयत ने गुंजाइश रखी। क्या गुंजाइश रखी है? कि जिस शख्स ने भी वो जुर्म किया है, और ये जुर्म क्या है, इंसानियत से गिरी हुई हरकत है, इससे बढ़कर इंसान गिर नहीं सकता है, कि वो दुनिया की सबसे मोहतरम हस्ती के ताल्लुक से जो मोहसिन इंसानियत है, जो इंसानियत के नजात दहिंदा है, उनके ताल्लुक से अगर कोई रकीक हमले करता है तो इस्लामी शरीयत ये कहती है कि ज़मीन पर उससे ज़्यादा बदतरीन इंसान कोई नहीं हो सकता है। क्यों? क्या आप जानते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तैयबा को अगर हम पढ़ेंगे तो आपने दुश्मनों से भी कभी कोई बासपुरस नहीं की है। आपने हमेशा माफ़ किया लोगों को, जिन लोगों ने आपको सताया उनके साथ आपने दरगुजर का मामला किया, जिन लोगों ने आपको अपने वतन से निकाला उनको आपने माफ़ कर दिया, जिन्होंने आपके अजीज़ व अकारिब की ज़िंदगी तंग करके रख दी अल्लाह के रसूल ने उनसे कोई इंतकाम नहीं लिया। इसीलिए तारीख ने आपको मोहसिन इंसानियत का भी खिताब दिया है कि आपसे बढ़कर कोई मोहसिन इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ है। लिहाजा ऐसी हस्ती के ताल्लुक से अगर कोई दरीदा दहनी से काम लेता है, बेहुदा नाजेबा या घटिया अल्फाज इस्तेमाल करता है, तो शरीयत का हुक्म यह है कि अगर गुस्ताखी करने वाला मुजरिम इस इंसानियत सोच और गिरी हुई घटिया हरकत पर नादिम और शर्मसार होकर दिल से माफ़ी का काजगार न हो और आइंदा ऐसी घिनावनी हरकत न करने का यकीन दिलाए, तब ही वह काबिले माफ़ी है। उस वक्त तक माफ़ी नहीं है उसके लिए जब तक के वो अपने जुर्म का इकरार करे कि वाकई मुझसे ये गलती हुई, दानिस्ता तौर पर नादानिस्ता तौर पर, ये गलती नहीं है, गलती एक अलग चीज़ है, जुर्म एक अलग चीज़ है। इसीलिए कहा शरीयत ने कि नाकाबिले माफ़ी जुर्म है, ये
ये गलती नहीं है, गलती को सुधारा जा सकता है, लेकिन जुर्म जो जानिस्ता किया जाए, जानबूझकर किया जाए, क्योंकि इस्लामी तारीख में हम देखते हैं कि जितने भी लोगों ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की वो वांटेडली उन्होंने की है, अनवांटेड नहीं। ऐसा नहीं कि इत्तेफाकी तौर पर उन्होंने कुछ कह दिया, बल्कि रिसर्च करके पढ़कर लिखकर उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदनाम करने के खातिर, आपकी तालीमात को मस्क करने के खातिर आपको निशाना बनाया, आपके शादियों के मामले को निशाना बनाया गया। कहा गया कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह किया है वो जो है सो बिल्कुल फितरत के ख़िलाफ़ था, हालांकि बिल्कुल फितरत के आयन था वो निकाह, लेकिन उसको बदनाम किया गया। इसी तरीके से हज़रत आयशा के और वाक़यात को इन मुस्तशरीक़ीन ने बयान यानी बदनाम करने की कोशिश की, तो इसीलिए कहा गया कि कोई शख्स जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को दागदार करने की कोशिश करता है, आपकी छवि को बिगाड़ने की कोशिश करता है, तो वो उसके लिए क्या है कि इस्लामी शरीयत के मुताबिक गुस्ताख रसूल की सज़ा कत्ल है। कत्ल के सिवा और कोई नहीं है मामला, क्यों कि आप जानते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे को अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया है। अगर दुनिया को इख्तियार दिया जाता कि तुम अपने रसूल के स्टेटस को तय कर लो, उनके क्या मुकाम देना चाहते आप दे लो, तो वो मामला हो सकता था कि कोई कमी नीची हो सकती है, लेकिन अल्लाह ताला ने ख़ुद रसूल के मुकाम और मर्तबे का तायुन कर दिया। और मुकाम और मर्तबे का तायुन कैसा है कि एक मुख्तसर शेर आप बार बार सुनते हैं कि बादस खुदा बुजुर्ग तू ही मुख्तसर, बादस खुदा बुजुर्ग किस्सा, बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्से मुख्तसर, के अल्लाह की ज़ात के बाद अगर कोई हस्ती काबिल एहतराम है, वाजिबुल तस्लीम है, वाजिबुल तकलीद है, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ ज़ाते ग्रामी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, आपके अलावा और कोई नहीं है। अब आप जानते कि अल्लाह जो कायनात का मालिक है, जिसने इंसानों को पैदा किया, इस कायनात को सजाया है, उसके इतने सारे इख्तियारात हैं, उन सारे इख्तियारात के बाद जो कुछ भी बचता है मुकाम के मामले में, मर्तबे के मामले में, वो अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह के रसूल की ज़ात है। चुनाचे अल्लाह ताला ने ख़ुद रसूल के मुकाम का तायुन कर दिया, मैं और आपको इख्तियार नहीं दिया गया कि आप तायुन कर लीजिए। जैसा कि हम रिश्तेदार हैं, हम रिश्तेदारों के अंदर देखते हैं कि साहब अगर हमारे भाया हैं तो हमारे बच्चे किसी एक चचा को ज़्यादा चाहते हैं, दूसरे चचा को कम चाहते हैं, आज के ज़माने मामों को ज़्यादा चाह रहे हैं, चचा को कम चाहते हैं, तो ये इंसानी रिश्ते हैं, यहाँ कमी बेशी हो सकती है, बच्चे खाला को ज़्यादा चाहते हैं, आमतौर पर फूफू को कम चाहते हैं, तो आप को जबर नहीं कर सकते वहाँ पे। लेकिन यहाँ ये इंसानी बनावा कानून नहीं है कि आप जो है ना हज़रत ईसा के बराबर लाकर रमी करीम सलाह ठहरा दें, आप जो गौतम बुद्ध के बराबर ला के ठहरा दें, आप जो है ना राम के बराबर ठहरा दें, ये नामुमकिन है। क्यों कि अल्लाह ताला ने नबियों के मुकाम और मर्तबे को बयान कर दिया है, और कहा गया तीसरे पारे की आयत है तिलक रसूल फजल्ला बाज़ुम अला बाज़, रसूलों में भी आपने मराती रख दिए, किसी पैगंबर को किसी नबी को कुछ और चीज़ से नवाजा गया, किसी नबी को किसी और चीज़ से नवाजा गया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम आप जानते कि हसीन थे, इतने हसीन थे कि औरतें उनको देखती तो देखते रह जाती और अपनी उंगलियां काट लेती, ये वाक़या है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को उम्र बख्शी गई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी काफ़ी लंबी उम्र दी गई, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मुजज़ा था कि आग में डाले गए बचा लिए गए, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हक़ दिया, इख्तियार दिया गया था कि वो मुर्दे को ज़िंदा करते थे, ये सारे इख्तियारात अल्लाह ताला की तरफ से दिए गए थे, अल्लाह ताला ने उनको ये इख्तियारात अता किए थे, और इन सब को हज़रत ईसा हो, मूसा हो, हज़रत इब्राहिम हो, इन सब पर जिसको अल्लाह ताला ने अपना महबूब तरीन बंदा बनाया वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। इसीलिए शायर ने कहा हुस्न यूसुफ़ दम ईसा इद बैज़ादारी आँच खूबा हमादारत तो तन्हादारी, के हज़रत यूसुफ़ का हुस्न भी अपनी जगह पर है, हज़रत ईसा का मौजज़ा भी अपनी जगह है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एक हमावस ज़ात है, एक मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी है, कि अल्लाह ताला ने आपको इतने चीज़ों से नवाज दिया है कि दुनिया की कोई बड़ी से बड़ी ताकत, दुनिया का कोई बड़ा सा बड़ा फ़लसफ़ी नऊज़ बिल्लाह सुम्मा नऊज़ बिल्लाह आपकी तालीमात के ताल्लुक़ से या आपके किरदार के ताल्लुक़ से या आपके अखलाक के ताल्लुक से या आपकी इंडिविजुअल लाइफ के ताल्लुक से या आपके कलेक्टिव एफर्ट्स के ताल्लुक से कोई हरफगिरी नहीं कर सकता है, और करता है तो वाजिबुल कत्ल है,
अभी मैंने आपके सामने उसूल बताया, इस्लामी शरीयत का उसूल है। लोग पूछ रहे हमारे से, अरे साहब ये वाकवा क्या करना चाहिए। अगर इस्लामी ममलकत यहाँ होती तो जिन लोगों ने ये हरकतें की है उनका सिर्फ ये था कि उनका कत्ल कर दें, उसके बाद सब चीज़। आप तारीख में पढ़ेंगे बहुत मशहूर वाक़यात हैं, मैं बताऊँगा आपको। तो इस लिहाज से इस्लामी तारीख के अंदर एहानत रसूल के वाक़यात जब कभी भी हुए तो सहाबा इकराम ने इस पर बहुत ही शिद्दत के साथ इसको जो है इसका खलाकुमा किया है। उन लोगों को इबरतनाक सज़ाएँ दी गई जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। और ये क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि जैसा कि मैंने कहा कि कुरान मजीद ने ख़ुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे को बता दिया है कि आपका जो मुकाम है, आपका जो मर्तबा है, उसके अंदर गुस्ताखी तो बहुत दूर की बात है, बेअदबी भी नहीं की जा सकती है। कुरान मजीद की एक आयत है, आप पढ़िए। कहा गया कि जब रसूल तुम्हारे दरमियान में हो तो तुम अपनी आवाज़ को बुलंद करके बात न करो, यानी नीचे आवाज़ से बात करो। ये अदब है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। बाज़ लोग ये कहते हैं कि साहब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीमात लाए, तालीमात पर अमल करना चाहिए, लेकिन तालीमात के साथ साथ आपसे अकीदत, आपसे मोहब्बत, आपका अदब भी लाजमी है। बहुत मशहूर बात है, आप सुनते हैं कि बाअदब जो होता है इंसान वो दुनिया में नाम कमाता है, और जो बेअदब होता है उस जो है सो बिल्कुल जो है सो उसका कोई काम कारनामा नहीं होता दुनिया के अंदर। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में ये चीज़ बयान की गई है। अब हम देखते हैं कि ये जो मुकाम अल्लाह ताला ने आपको अता किया वो महज इसलिए नहीं है कि अल्लाह ताला ने आपको अपना आखिरी रसूल बनाया। वो एक बहुत बड़ा एजाज़ था आप पर कि जब दुनिया भटक रही थी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात मस्क हो चुकी थी, लोगों ने हज़रत इब्राहिम की तालीमात को फरामोश कर दिया था, तो अल्लाह ताला ने इंसानियत पर एहसान किया अपने आखिरी रसूल को भेजकर। सूरह कुरान मजीद में कहा गया लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़बात फ़ीहिम, कि अल्लाह ताला ने मोमिनीन पर एहसान किया इस शक्ल में कि उनके दरमियान में एक रसूल को उठाया, एक रसूल को भेजा। वो रसूल क्या करता है कि वो रसूल तुम्हारा तस्किया करता है, प्योरीफाई करता है तुमको, युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुल किताब वल हिकमा। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए दुनिया में तो जैसा कि मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने आपको जो मुकाम दिया, एक तो आपकी मुनफरिद और एक अजीम हस्ती आप हैं कि आप जैसी हस्ती नहीं मिलेंगी आपको, एक यूनिक पर्सनैलिटी हर मामले में, बचपन से जवानी, जवानी से आखिरी उम्र। और ज़रा खामोश हो, तो मक्की ज़िंदगी, मदनी ज़िंदगी में आप देखते हैं कि किस तरीक़े से आपकी शख्सियत में एक यूनिकनेस था, किस तरीक़े से दुनिया में बहुत से लोग आए लेकिन जिस तरीक़े से हमा पहलू अंदाज़ में आपने समाज की तामीर की, जिस अंदाज़ में आपने लोगों के दरमियान में उख़ुव्वत और मोहब्बत का जज्बा पैदा किया, जिस तरीक़े से मामलात को आपने हल किया, तो ये एक ऐसी यूनिक पर्सनैलिटी है कि जिसके ताल्लुक़ से कोई जो है ना जुमला ऐसा नहीं कहा जा सकता है जो आपकी शख्सियत से बरखिलाफ़ हो। क्यों? कि आपने कभी झूठ नहीं बोला, आपने कभी अमानत में खयानत नहीं की, आपने कभी रिश्तेदारियों को नहीं तोड़ा, आपने कभी खून का बदला खून से नहीं लिया, आपने कभी माशरे के अंदर कत्ल व गारतगिरी की इजाज़त नहीं दी। मक्का जब फतेह हुआ 10,000 का लश्कर आपके साथ था और कुफारा मक्का आपके सामने खड़े हुए थे, चाहे तो आप इंतकाम ले सकते थे, सारे सरदारों का एक लख खात्मा हो सकता था, लेकिन आपने नहीं किया। तो ये जो आपकी तालीमात थी, इतनी बुलंद और बाला जो तालीमात थी, इसकी बुनियाद पर दुनिया कहती है और अल्लाह ताला ने कहा कि ये रसूल तो वो हैं जो हमने तुम्हारे दरमियान में भेजा, तुम पर एहसान किया। मैंने आयत आपके सामने पढ़ी लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना, कि अल्लाह ताला ने मोमिनीन पर एहसान किया, इज़बा सफ़ीहिम रसूलन, कि उनमें से एक रसूल को उठाया, उनमें से भेजा रसूल को मक्के की सरजमीन से। मक्के के लोग कैसे थे, उनका किरदार क्या था, माशरा क्या था, सारी दुनिया जानती उसको। ऐसे में एक शरीफ़ नफ्स इंसान, एक ऐसा इंसान जो मुख्तलिफ़ कबाइल के दरमियान में इत्तेहाद इत्तेफ़ाक़ पैदा किया, तो ये कहा गया कि ये एक हज़ीम हस्ती है। और फिर आप एक नजात दहिंदा के तौर पर, एक मसीहा के तौर पर दुनिया में भेजे गए ताकि इंसान सीधे रास्ते पर चल सके, सिरात मुस्तकीम पर गामजन हो सके। अब ऐसी शख्सियत के किरदार को अगर मस्क किया जाता है तो लाजमी चीज़ है कि इसको
मुसलमान किसी हालत में भी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, और अगर बर्दाश्त करते हैं तो लाजमी चीज़ है कि ये हमारे ईमान की कमज़ोरी हो जाती है। अब जो यूरोप में इस वक्त जो सूरत हाल हुई, आप देखते हैं कि सबसे पहले यूरोप में इस बात की कोशिश की गई कि इस्लाम को बदनाम करने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें तलाश की जाए जिस पर एतराज़ हो सके। सबसे पहले मामला कुरान का आया। कुरान में कहा गया कि साहब ऐसी आयतें हैं जिसमें लिखा गया कि जहां काफिर को देखो उसको कत्ल कर दो, हालांकि ऐसा नहीं है, उसमें तो बताई गई, तफसील बताई गई पूरी, उसके बाद कत्ल की इजाज़त दी गई है, लेकिन कहा गया कि देखिए ये चीज़ है। कहा कि साहब कुरान के अंदर ये आयतें हैं जो जिहाद के तौर पर पढ़ी जाती है, जिसमें कहा गया कि लोगों के साथ लड़ो झगड़ो, तो जंग कब है, जिहाद कब है, उसकी तफसीलात को आप आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट बयान करते हैं और बताते हैं कि साहब कुरान में जो है ना जंग व जिदाल की तालीम दी गई है, लोगों को मारने पीटने की तालीम की गई। तो सबसे पहले जो नशाना बनाया गया वो दरअसल कुरान मजीद को बनाया गया। उसके बाद दूसरी जो शख्सियत थी वो आपकी शख्सियत थी कि कुरान क्या आप पैकर है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कुछ कुरान है वो थ्योरी है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत क्या है वो प्रैक्टिकल। अल्लाह ताला सिर्फ कुरान को भेज देता तो हम हिदायत याफ्ता नहीं हो सकते थे, ये बात याद रख लीजिए। एक बहुत बड़ा तबका अहले कुरान का कहता है कि साहब कुरान आ गया, बस है, कुरान में हर चीज़ मौजूद है, नमाज का हुक्म है, रोज़े का हुक्म है, ज़कात का हुक्म है, अब हमको रसूल को मानने की क्या ज़रूरत है। एक बहुत बड़ा तबका अहले कुरान का, खुद हमारे पास हैदराबाद में भी है, लेकिन ये गुमराह है। ये लोग क्यों गुमराह है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान के साथ रसूल को भी भेजा। अभी जो आयत मैंने तिलावत की आपके सामने, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, कि वही अल्लाह की ज़ात बाबरकत है जिसने खुदा यानी किताब को भेजा, कुरान मजीद को नाजिल किया और उसके साथ साथ अपने रसूल को भी भेजा। क्यों रसूल क्यों आए, कि कुरान में जो कुछ लिखा हुआ है उसको इम्प्लीमेंट करें, उसको बताएं कैसा है। जैसा कि हम कहते हैं कि नमाज का हुक्म है, लेकिन कोई शख्स बता सकता है इसके अंदर कि नमाज कैसी पढ़ी जाए, क्या कुरान में उसकी तफसील मौजूद है? नहीं है। कितने रकातें पढ़ी जाए, कोई तफसील मौजूद नहीं है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया कि भाई फजर की दो सुन्नतें हैं और दो फ़र्ज़ हैं, जहर की चार सुन्नतें हैं, चार फ़र्ज़ है, फिर दो सुन्नत है, फिर दो नफिल है, फिर नमाज कैसे पढ़ी जाए, कहाँ हाथ बांधा जाए, कौन सी चीज़ें नमाज में पढ़ी जाए, ये सारी तफसील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमको मिली है। तो लिहाजा टारगेट कुरान को किया गया, उसके बाद रसूल की ज़ात को इसलिए टारगेट किया जा रहा है कि सारा दीन हमको रसूल के ज़रिए से मिला है। अब टारगेट करने का मकसद क्या है, कि बज़म कर दिया जाए मुसलमानों को कि तुम्हारे रसूल ने तो इतनी शादियां की है, तुम्हारे रसूल ने तो ये काम किया है, तुम्हारे रसूल तो जो है सो 313 बेचारे बेरोज़गार थे, परेशान हाल थे, ले जाके कटा दिए बदर के मैदान के अंदर 1000 के लश्कर के सामने खड़े कर। तुम्हारे रसूल ने तो मक्के से लोगों को गैर ज़रूरी के निकाला, अपने घर बार छोड़ने लगा दिए, जाके मदीने में रहना पड़ा। ये साजिशें एक वांटेड तरीके दानिस्ता तौर पर की जा रही है ताकि हमारा नौजवान तबका जो दीन से दूर है अब वो अपनी अकल के घोड़े दौड़ाए और कहे कि वाकई ये बात तो सही है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने अजवाज थे, इतनी आपकी बीवियाँ थीं, आम मुसलमानों को चार की इजाज़त है, आपने इससे बढ़ के किए, लेकिन उसकी हिकमत क्या थी, वो क्या चीज़ें थी, जो क्या पैगाम आपने उसके ज़रिए से आपने दिया, ये लोगों के सामने नहीं रहा जाता है। तो ये कोशिश की जा रही है, चूँकि हमारे मजहबी पेशवा अपने गलत कामों की वजह से बदनाम हो गए, लिहाजा मुसलमानों के मजहबी पेशवा को बदनाम किया जाए। आज कितने आप गुरु घंटालों को देखिए कि मंदिरों में क्या क्या नहीं हो रहा है, खुद उनकी कौम के लोग कह रहे हैं, कितने पुजारी पकड़े जा रहे हैं जिनसी हिरासानी के मामलों के अंदर, कितने लोग हैं जो लोगों का इस्तेसाल करते हैं। पापाइत का तो आप जानते हैं, ईसाइयों ने तो बाज़ाब्ता बना दिया था, सियासत अलग है, मजहब अलग है, और मजहबी तबका क्या करता था, सियासतदानों को एक्सप्लॉइट करता था, इसीलिए उन्होंने सेकुलरिज्म का नज़रिया लाया, कहा कि नहीं नहीं भाई मजहब अलग है सियासत अलग है। चर्च में जो फूट पड़ी, ईसाइयों में जो फूट पड़ी, इसकी वजह क्या थी, वही मजहबी तबका था। वो मजहबी तबका बजाय ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को आम करने के और सही बात लोगों को पहुंचाने के अपने पसंद के काम कर रहा था और बादशाहों पर अपना रोब जमा रहा था। लिहाजा कुछ लोग उठे, उन्होंने कहा कि भाई ये तो नहीं है ईसाइयत के अंदर, ये तो तुम एक नया अपना फ़ायदे के लिए काम कर रहे हैं। जैसा माफ़ फरमाना, हमारे पास भी अब ये बीमारी आ गई है कि साहब नहीं नहीं आप हमको इतने दे दो, आप दुआ करते हैं आपको, आप नमाज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप
समझो ना, आप कोई काम करने की ज़रूरत नहीं, बात मेरी दुआ में इतना असर है कि पूरे काम आपके हो जाते, मगर ज़रा अच्छी मोटी रकम ला के दीजिए। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे पास भी चल रहा कारोबार, मस्जिदों में कम है, दरगाहों में ज़्यादा है लोग। क्यों हैं? इसलिए कि लोगों का अकीदा इतना बिगाड़ दिया गया, मस्जिद का अल्लाह नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह माजूर हो गया, आपकी दुआ नहीं कबूल कर रहा, फलां साहब जो है ना कबूल करने वाले हैं, जितनी कीमती चादर डालेंगे उतनी जल्दी आपके मसले हल हो जाएंगे। ये बाज़ाब्ता लोगों के अंदर ये बात फैलाई गई, यही तो वजह है कि हज़ारों का मजमा मस्जिदों में नहीं है, दरगाहों में मौजूद है, और वहाँ जाकर ये नहीं देख रहा है कि हजरत की तालीमात क्या है। अभी 11वीं का महीना चल रहा है, हैदराबाद की ज़बान में है, शेख अब्दुल क़ादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश हुई रबी उस्सानी में, और हम उसका एहतराम करते हैं, अदब करते हैं, लेकिन हजरत की ज़िंदगी को आप देखिए, आपको मालूम होना चाहिए कि हजरत शेख अब्दुल क़ादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का कोई अमल शरीयत से हटके नहीं था, कोई अमल। कोई ये बता दे कि आपने कभी कोई नमाज ख़ज़ा की हो, कभी आप बता दीजिए कि आपने अपने मुरीदीन को, अपने मान्य मुरीद हुई तो थे ही नहीं उस वक्त, तो किसी को कहा कि तुम चलो खा लो हराम, मैं देख लूँगा कल क़ियामत में। कभी आपने कोई नाजायज़ काम की किसी को इजाज़त दी? नहीं दी। वो तो बहुत बड़े मुवहिद थे, सबसे बड़े तौहीद के अलमबरदार अगर कोई है तो औलिया इकराम है। लेकिन बदनसीबी की बात यह है, हम औलिया इकराम के नाम पर बजाय तौहीद के खुराफात में मुब्तला हो गए, गलत काम में मुब्तला हो गए। चुनाचे जिस तरीक़े से आज आप देख रहे हैं कि औलिया इकराम की तालीमात को मस्ख कर दिए, हम खुद मस्ख कर रहे हैं उसको, बाज़ मरतबा दानिस्ता तौर पर या नादानिस्ता तौर जो भी है, बातिल ताकतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को दागदार कर रही हैं। क्यों? इसलिए कि आपके अंदर जो है ना एक उलझन पैदा कर दी जाए, आपको जैसे बता रहा, अब आप ये कहने पर मजबूर हो जाए कि नहीं साहब, गौतम बुद्ध भी अच्छे ही थे और आपके गुरु नानक भी अच्छे ही थे और आपके राम भी अच्छे ही है, वैसे ही हमारे रसूल भी अच्छे हैं, हो सकता है कि इनसे भी कोई गलतियां हुई। तो ये हो सकता का जुमला आपको कुफ्र में लेके चले जाता है। कोई शख्स अगर ये कह दे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बशर थे और हो सकता है कि उन्होंने गलतियां की है, तो गए उनका ईमान ही ख़त्म हो गया। क्यों? इसलिए कि रिसालत पर ईमान लाना लाजमी है मोमिन होने के लिए। तो अल्लाह ताला ने मुकाम बता दिया रसूल का, अब उस मुकाम को नऊज़ बिल्ला घटाने के लिए, लोगों के अंदर से उस मोहब्बत को ख़त्म करने के लिए ये सारे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये ऐसा नहीं है कि इत्तेफाकी तौर पर हो जा रहा, सोच समझ कर किया जा रहा, क्योंकि गैर मुस्लिम ये सोच रहे हैं कि साहब हमारे राम को हम इतना उसका भजन कर रहे हैं लेकिन हमारी कौम राम की तरफ नहीं आ रही है। ईसाई परेशान है कि साहब हम इतना कर रहे काम मिशनरीज़ के ज़रिए से, मेडिकल फील्ड के अंदर काम किए, तालीम के अंदर काम करे, लोग ईसाई की तरफ नहीं आ रहे, लोग जा रहे इस्लाम की तरफ। तो उनको ये हो गया कि आखिर इनके रसूल के अंदर ऐसी क्या यानी कशिश है कि जो है सो लोग जौक दर्जो उस तरफ आ रहे। और जब भी आप तारीख में पढ़ेंगे, जब कभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, मुसलमान पूरे जोश और खरोश के साथ आगे बढ़े, उन्होंने अपने सीने पेश किए। आप कभी महफिल इकबाल में मतलब आप कहिए किसी से कि इश्क रसूल का जो अल्लामा इकबाल के दौर में वाक़ात, उसको पेश करने के लिए बहुत मशहूर वाक़ा है। एक शख्स अलीमुद्दीन, आप जानते कि अंग्रेज़ ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी और मुकदमा चलते रहा अदालत में और बहसें होती रही। एक शख्स जो विकला की बहस सुन रहा था, उसने पूछा, उनसे रक्षा चलाता था वो शख्स, कहा कि आप लोग जो बात करें क्या है? अरे तुम अपना गाड़ी चलाओ, तुमको क्या मालूम। तो बोले साहब बोले तो सही है, क्या मसला क्या है? तो बोले कि ऐसा ऐसा वाक़ा हुआ, एक शख्स ने हमारे रसूल की शान में गुस्ताखी की। तो उसने कहा क्या हुआ? तो बोले मुकदमा चल रहा, कोर्ट में मुकदमा चल रहा। तो उस शख्स ने कहा कि मुझे बस बता दीजिए कौन शख्स है। चुनाचे तारीख गवाह है, आप पढ़िए, यादगार फ़कीर किताब है, अल्लामा इकबाल के वाक़ात को जमा किया उसके अंदर उन्होंने। तो गया वो और जाकर उसने उस पर वार किया और उसका ख़ात्मा कर दिया उस गुस्ताख रसूल का। ये तारीख़ी वाक़ा है 19वीं सदी का, कोई पुराना वाक़ा नहीं बोल रहा मैं आपको। चुनाचे आप जानते कि हंगामा मच गया लाहौर के अंदर, ये क्या हो गया है? तो उस वक्त अल्लामा इकबाल ने क्या कहा? अल्लामा इकबाल ने कहा कि अलीमुद्दीन ने वो कारनामा अंजाम दिया है कि हम सोचते रह गए और वो नज्जार का बेटा ये काम करके जन्नत का मुस्तहिक हो गया। अब आप फौर फौर में वाक़ा बड़े तफसील है, लोग उनके ने गए थे गुजारिश करने के लिए कि साहब वो जोश में आके कर दिया। आप प्रीवी काउंसिल के, ब्रिटिश काउंसिल के मेम्बर थे अल्लामा इकबाल,
कहा कि आप रिकमेंड कीजिए उसकी जो है सो उमर कैद में तब्दील करा दीजिए। तो मौरख लिखता है कि इकबाल की आंखों में आंसू आ गए, आप आसमान की तरफ सर उठाए और उसके बाद कुछ देर के बाद कहा, और पूरे आने वाले कौन थे, बड़े बड़े उलमा, बड़े दानिश उसके अंदर, कहा कि जिस शख्स ने रसूल के इस मामले के अंदर जन्नत का सौदा कर लिया है, तुम कहते हैं कि मैं उसे फिर एक मरतबा जहन्नम की तरफ लाऊं। आपने कहा कि मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, आप रिकमेंड नहीं किए। चुनाचे तारीख लिखती है कि जब उसका जनाजा निकला तो लाहौर का कोई घर ऐसा नहीं था कि उस जनाजे में शरीक ना हुआ हो। तो अल्लामा इकबाल ने कहा कि ये मर्तबा क्या किसी अल्लामा को मिल सकता है, किसी मुफ्ती को मिल सकता है, ये एक आशिक़ रसूल का जनाजा है। तो ये मुकाम है, कभी भी हमारे पास जब भी वाक़ात, तो बहुत से वाक़ात आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि वहाँ मुसलमानों ने बहरहाल अपने जोश ईमानी का सबूत दिया। अब आप देखिए कि मग़रिब के अंदर, यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर कार्टून्स बनाए गए डेनमार्क में, और इस तरीके से आपकी शख्सियत को मजरूह करने की कोशिश की गई, कहीं पर कुछ आपकी तालीमात को मस्क करके पेश किया गया। अब हमारे पास जो मसला चल रहा है, आप जानते हैं कि गुज़िश्ता 10 साल से बहुत ज़्यादा इस मामले में इन लोगों की जो इंसानी दुश्मन अनासिर हैं, सारे गैर मुस्लिम नहीं हैं इसके अंदर, बहुत से गैर मुस्लिम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करते हैं, आपकी तालीमात पर अमल भी करते हैं, तो कुछ लोग जो सरफिरे हैं, जो अक़ल से माजूर है, वो दरअसल जो है ना इस किस्म की कोशिशों में अपने आप को यानी पेश करते हैं, इसलिए कि उसके ज़रिए से उनको शोहरत हासिल हो जाए। सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए, अपनी कौम में हीरो बनने के लिए, आप जानते हैं कि ये जो वाक़यात हमारे अपने मुल्क में हो रहे हैं, और इन वाक़यात का असर जो कुछ हो रहा वो ये है कि एक तरफ मुसलमान एक इस्तराब का शिकार है, एक बेचैनी का शिकार है कि साहब ये सूरत हाल हो चुकी है, इस सूरत हाल का कैसा खलाखुमा किया जाए। तो आप जानते हैं एक चीज़ तो होता है जब कभी भी अहानत रसूल के वाक़ात होते हैं, तो एक तो आपको फौरी रद्दअमल देना चाहिए। फौरी रद्दअमल क्या है कि भाई आप एहतजाज करें, हुकूमत से नुमाइंदगी करें, और हुकूमत को मजबूर करें कि ऐसे खातियों को जिसमें इस्लाम ने कहा कि इनकी सज़ा सिर्फ कत्ल है, लेकिन चूंकि हम एक सेकुलर मुल्क में हैं, यहाँ कोई मुस्लिम हुकूमत नहीं है, तो फुखा ने कहा यहाँ किसी को इख्तियार नहीं है कि किसी की जान ले वो कानून के बग़ैर। ये बड़ा फ़र्क है, याद रख लीजिए कि हम हिंदुस्तान में इस्लामी मुल्क नहीं हैं, जब इस्लामी मुल्क नहीं है तो इस्लामी शरीयत यहाँ पर अमल नहीं कर सकते आप, लिहाजा कोई शख्स जाए और जाकर जैसे कि इससे कत्ल कर दे और कहे कि नहीं नहीं मैंने कारनामा अंजाम दिया, तो ये इसकी याद नहीं है। अलबत्ता आप कानूनी रास्ते इख्तियार कीजिए, जमहूरी रास्ते इख्तियार कीजिए, अदालतें मौजूद हैं, अदालत में आप ये कर सकते हैं कि इस शख्स ने इस किस्म की घिनौनी हरकत की। अब इतना वाकया हुआ, एक शख्स जो आप जानते हैं गाज़ियाबाद का मंदिर का पुजारी है नरसिंहासन, और उसने ऐसी यावागोई की, इस किस्म की घटिया जुमले इस्तेमाल किए कि उसको हम दोहराना भी नहीं चाहते हैं, इतनी गलत लैंग्वेज उसने इस्तेमाल की है। अब आप बताइए कि इस पर जितना एहतजाज होना चाहिए था, क्या वो एहतजाज हुआ हमारे पास, क्या कानूनी कार्रवाई हुई? एक एप्लीकेशन हम जाकर यहीं कमिश्नर ऑफिस से आपका जाकर हम कमिश्नर से मिलके कभी कोई एक पिटीशन दिए वहाँ पर कि साहब ये शख्स हमारे नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के मोहसिन पर इस किस्म के जुमले कह रहा है, लिहाजा इस पर केस किया जाए, इसको गिरफ़्तार किया जाए। आप जानते हैं कि अखबार में बयानात आए लेकिन अमली तौर पर कोई काम हम नहीं हो सका। हमारी मिल्ली जमातें, दीनी जमातें, सियासी जमातें तकरीरों में तो बहुत कुछ बोल रहे हैं, लेकिन जो कानूनी तरीक़ा इख्तियार करना चाहिए, उस कानूनी तरीक़े को इख्तियार किए बग़ैर आप इन लोगों को जो है ना ऐसी ऊँची हरकतों से रोक नहीं सकते। तो एक तो है फौरी रद्दअमल का, दूसरा रद्दअमल क्या है? आप जानते हैं कि जैसा कि मैंने कहा अहानत रसूल के बहुत से वाक़ात हुए, कई वाक़ात होते रहे, लेकिन हमारे बुज़ुर्गों ने क्या काम किया उस पर कहते हुए मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अंग्रेज़ों का दौर था आप जानते हैं, और उस अंग्रेज़ों के दौर के अंदर सर विलियम मेयर जो गवर्नर जनरल था, वो एक बड़ा अहदेदार था, उसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और बाज़ाब्ता किताब लिखी, उस पर बड़ा रद्दअमल हुआ, लेकिन उसका जवाब ऑथेंटिक तरीक़े से मुस्तनद तरीक़े से किसने दिया? वो सर सैयद अहमद ख़ान है। आप जानते हैं कि सर सैयद अहमद ख़ान ने किताब लिखी, उनकी योम पैदाइश अभी गुजरी है 17 अक्टूबर को, पूरे दुनिया में मनाया जाता है उनका योम पैदाइश, इस हवाले से कि उन्होंने एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी अपने दौर में कायम की और लाखों लोग उससे इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। लेकिन सर सैयद का ये भी कारनामा है
कि एहानत रसूल के मामले में जब मामला आया और मुसलमानों के जज्बात बहुत ज़्यादा मजरूह हुए तो उन्होंने देखा कि क्या काम किया जाए। चुनाचे उन्होंने सफ़र किया बाज़ाब्ता मुख्तलिफ मालिक का, और उसके बाद उन्होंने किताब लिखी बाज़ाब्ता सीरत रसूल पर, और एक एक चीज़ का उन्होंने जवाब दिया कि जो जो इल्ज़ाम सर विलियम मेयर ने लगाए थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, एक एक का आपने दलायल के साथ जवाब दिया। तो ये काम हमको करना है। आज का दौर इल्मी दौर है, आज का दौर तहकीकी दौर है। जैसा कि मैंने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के मामले में बहुत कुछ एतराज़ात किए जाते हैं। हमारा दानिश्वर तबके की जिम्मेदारी है कि वो इन वाक़ात को देखे और पढ़े कि वो क्या हालात थे, किन हालात में आपने ये काम अंजाम दिया। या इसी तरीके से आप जानते हैं कि जिहाद का नज़रिया, कि इस्लाम ने जिहाद की जो इजाज़त दी है क्यों दी है, क्योंकि आप जानते हैं कि जिहाद इसलिए रखा गया फितने को ख़त्म करने के लिए। अगर आप जिहाद नहीं रखेंगे तो फितना अंगेज़ी बढ़ती चली जाएगी, जालिम का जुल्म बढ़ते चले जाएगा। जालिम को जुल्म से रोकने के लिए जिहाद को लाया गया है, लोगों के हुकूक़ को दिलाने के लिए जिहाद को लाया गया है। तो इस तरीक़े से हमारे लिए सोचने की बात यह है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब भी गुस्ताखी होती है तो हमारे जज्बात तो भड़क उठते हैं और बहुत कुछ जज्बात में बातें की जाती है, लेकिन बाद में इसका कोई रिज़ल्ट नहीं निकलता। और फिर कुछ दिनों के बाद फिर एक वाक़ा होता, हैदराबाद में हुआ वाक़ा, कुछ महीने हुए फिर किसी और रियासत में हुआ, फिर का और किसी रियासत में हुआ। तो इस तरीके से ये तो वाक़ात होते रहेंगे, आप कहाँ तक रोकेंगे इसको? तो इसको रोकने का एक तरीक़ा ये है कि सबसे पहली बात यह है कि हम मुसलमानों के एक एक बच्चे को, एक एक बच्ची को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ाएं। अभी रबीउल का महीना गुजरा, उम्मत के कितने अफराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़े, उनके घर में पढ़ाया गया, बाज़ाब्ता क्लास के तौर पर क्लास होनी चाहिए थी, हमारे बच्चों को सुनाना चाहिए था पूरे दौरे नबूवत के वाक़यात। अगर नहीं करे हैं तो लाजमी चीज़ है कि हमारे बच्चे कैसे वाकिफ होंगे। तो पहली चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल सीरत हमको मालूम। जैसा कि मैंने कहा कि अमानतदारी का मामला है, दयानतदारी का मामला है, सच्चाई का मामला है। अभी नबूवत का ऐलान नहीं हुआ लेकिन इसके बावजूद आप सच्चाई के रास्ते पर चलते रहे, अमानतदारी के रास्ते। मक्के के लोग ला के आपके पास अमानत रखते थे, इससे बढ़कर सबूत क्या है? तो ये तारीख से आपको मालूम होगा। आज सबसे बड़ा इल्ज़ाम जिहाद के बाद कि ये है कि औरतों के हकूक़, कि इस्लाम ने औरतों के हकूक़ नहीं दिए हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को जो है ना घर के अंदर चार दीवारें बंद कर रखा, पर्दे पर इल्ज़ाम लगाया गया, कहा कि एक चादर उड़ा दी गई और उसको घर में बंद करके रख दिया गया। हालाँकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा किसी और ने औरतों को मुकाम मर्तबा नहीं दिया, इस्लाम ने जो मुकाम दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को अमली जामा पहनाकर औरतों को इज़्ज़त तौक़ीर अता फरमाई। आपने कहा कि माँ के ख़दमों की जन्नत है। आप बताइए दुनिया का कौन सा धर्म, कौन सा दीन ये बात बोल सकता है, एक जुमला कि माँ के ख़दमों की नहीं जन्नत है। हर आदमी जन्नत चाहता है, और अगर वो अपनी माँ की खिदमत कर लिया, पड़ोसियों को नहीं देखा, दोस्तों में नहीं बैठा, कुछ नहीं करा, लेकिन माँ की खिदमत कर लिया, कामयाब हो गया दुनिया में, इससे बढ़ के क्या है? बोलिया बेटियों के ताल्लुक से आपने कहा कि जिसकी एक तीन बेटियां हैं और उसकी उनसे सही तरबियत की तो मैं और वो जन्नत में साथ साथ रहेंगे, मिलजुल कर रहेंगे, ऐसा इशारा करके बताया आपने। दुनिया का कोई मज़हब बताता आपको आज बीवियों बच्चों को क्या किया जा रहा है? कल तक अरब के लोग पैदा होने के बाद मारते थे, आज पैदा होने से पहले मार दे रहे। रहम मादर में अगर लड़की है तो मार दिया जा रहा, मुसलमान नहीं, गैर मुस्लिम। मुसलमान बेचारा गरीब भी है, अल्लाह का फजल है बोलता, बस ख़ानदान हमारे हैदराबाद में 18-18, 20-20 बच्चे हैं, बोलते अल्लाह का फजल है, और बास को तो बच्चे ही 8-8, 10-10, ऐसे भी मैं देखा हूँ वक्त, बोले कि अल्लाह का बड़ा फजल है, और अल्लाह फजल किया उन पर, बच्चियाँ बच्चों से ज़्यादा तरक्की किए, माँ बाप को आराम पहुँचाए। तो ये हमारा तस्वूर है, लेकिन दीगर कौमों में आज रहम मादर में औरतों को, बच्चों को मार दिया जा रहा। तो आप बताइए, आप जालिम हैं, हम जालिम हैं? आप इंसाफ कर रहे हैं, हम इंसाफ कर रहे? तो ये चीज़ों को लाने के लिए मेरे बुजुर्गों, ये महफिलें जो है ना निशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन की नहीं है। आप भी वक्त निकाल के आते, मैं भी वक्त निकाल के आता हूँ, मेरा एक लेक्चर देने के लिए मेरा एक दिन पूरा जाता है, इसमें पूरा एक दिन कंप्लीट। नाश्ते के बाद से मैं बैठता हूँ मुताला करते हुए तो आज तक, और जहन में वही बात रहती, दुआ कर ले जाता हूँ कहीं कोई एक्सीडेंट ना हो जाए बोल के, क्योंकि आप जब आते हैं तो कुछ मैसेज आपको मिले, टाइम पास नहीं करना चाहते हम,
बात जो बोली जाए वो सही बात बोली जाए, लोगों पर असर की जाए। तो हम कोशिश इस बात की करेंगे इन महाफिल के ज़रिए लोगों के अंदर इश्क़ रसूल को पैदा करें, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को पैदा, और यही मोहब्बत है जो हमको ज़िंदा रखी है। और आज बातिल डर रहा है कि साहब अगर हम और ज़्यादा बोलेंगे तो कुछ होंगे। आखिरी बात का एक बात को ख़त्म कर रहा हूँ, आप देख लीजिए सलमान रुश्दी का क्या हाल हुआ, तस्लीमा नसरीन का क्या, ज़िंदा है ये लोग लेकिन मौत से बदतर ज़िंदगी हो गई है, कहीं नहीं निकल सक रहे, अपने साए से खौफ खा रहे। क्यों? कि उन्होंने रसूल की शान में गुस्ताखी की, उनको खौफ है हमेशा कौन आके मार देगा नहीं मालूम। सलमान रुश्दी तो आप जानते हैं कि आँख से माजूर हो गया है, दिमाग मफलूज हो गया। तो अल्लाह ताला दुनिया में ही सजा देता है ऐसे लोगों के जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इस किस्म के गुस्ताखाना कमरे करते हैं। हमारी ज़िम्मेदारी यह है हम बच्चों को पढ़ाएं, वाकिफ़ कराएं और किताबें लिखें और लोगों तक पहुँचाएँ मुख्तलिफ़ ज़बानों में, ताकि दुनिया समझ सके कि ये जो कुछ हरकतें हो रही है बिल्कुल गलत है और इसकी जो है ना तायद नहीं करनी चाहिए। तो फिर एक पुरअमन माहौल पैदा हो सकता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको सही मानों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत पैदा करे, आपकी अज़मत और आपकी अकीदत हमारे दिल में बिठाए और आपसे इताअत और आपकी इत्तबा करने का भी जज्बा हमारे अंदर पैदा फरमाए। रब्बि इग़फिर वरहम वा अंत खैरुर राहिमीन वा आख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। डॉक्टर इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब का आज का बयान बहुत ही उम्दा था। हम इतने कम वक्त में बहुत ही अच्छे तरीके से अहम बातें हमारे दिमाग में डालें। अल्लाह ताला इनकी उम्र दराज करे, इनके इल्म में तरक्की और बरकत अता फरमाए, हमें तौफीक दे, हिदायत दे कि हमें इन्हें बार बार सुनने का मौका अता फरमाए। हम सबको चाहिए कि जो भी सुनते हैं वो अपने दोस्त अहबाब में फैमिली मेम्बर के सामने उसको थोड़ा बहुत इशारे दिए जाएँ। जो भी एक दो आज भी जो एक वाक़ा बताया आपने लाहौर का बहुत उमदा है, वो काबिल तकलीद है, हमको भी ऐसा जो है जज्बा रखना चाहिए। लेकिन और उसमें भी ये होना चाहिए कि हम पकड़ में भी नहीं आए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बातें थी, अल्लाह हम सबको हिदायत दे, तौफीक दे, इनसे बार बार सुनते रहें। और कम वक्त में पूरा जो ये एक आर्ट है, ये हर एक में नहीं होती है सिफात, अल्लाह ने अल्लाह की खास अता है इन लोगों के पास। हम लोग बहुत लकी हैं इतने अच्छे मुखर्रिन के साथ हमारे टाइम मिलता है सुनने का। अल्लाह इनका अजर अजीम अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना मोहम्मद व अला आले सैयदिना मोहम्मद मुबारक वसल्लम। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व अदख़िलनल जन्नत मअल अब्रार या अज़ीज़ु या ग़फ़ारु या रब्बुल आलमीन। रब्बि इग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन अल्लाहुम्मा अरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बि इग़फिर ली रब्बि इग़फिर ली रब्बि इग़फिर ली। الحمد لله رب العالمين.